मशीन यूज करने वाले परेशान होते हैं, रिपेयरिंग करवाने चले जाते हैं, कहते हैं उमर भाई इसने 1000 ले ली, 1500 ले ली। अगर आपकी मशीन में कोई फॉल्ट आ रहा है आप मुझसे पूछें, मैं आपको बताऊंगा, उससे मुतालिक जो गाइडलाइन चाहिए आप मुझसे ले लें फ्री में, कोई आपसे पैसे नहीं लिए जाएंगे। देखें कुछ मिस्टेक आपकी तरफ से भी होती है, जैसे अभी किसी बहन ने जो है ये मशीन हमारी दुकान में भिजवाई है कि ये मशीन फॉल्ट है, इसके अंदर रिपेयरिंग करवानी है उनको। अब ये फॉल्ट क्या है, ये आवाज कर रही है, धागा तोड़ रही है, गुच्छा कर रही है, टाप दे रही है, सारे काम एक साथ कर रही है। वजह क्या है, गलती क्या है, थोड़ी सी गलती की है। अब गौर तलब बात ये है, आप गौर से देखिएगा, ये उन्होंने नाल को सफाई के लिए खोला, उसके बाद इसको जो है ना ये देखे आप ये ढीला छोड़ दिया, देख सकते हैं आप, ये ढीला छोड़ दिया। अभी इसके अंदर जो लचक है ये टाप भी देगी, ये चूका भी देगी, ये धागा भी तोड़ेगी, ये आवाज भी करेगी। अगर आपकी मशीन में इस तरह का कोई मसला आता है तो जब आपने इसकी सफाई करनी है नाल की, तो आपने इसको कर देना है इधर से टाइट, इस स्क्रू को अपने टाइट कर देना है। उसके बाद आपकी मशीन में जो साउंड है वो इंशाल्लाह पहले के मुकाबले में बेहतर हो जाएगा, और जो फॉल्ट है टाप देने के, धागा तोड़ने के, गुच्छा देने के, इंशाल्लाह वो काफी मसले जो है वो हल हो जाएंगे। और अगर आपकी मशीन में कोई दूसरा फॉल्ट है आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, आपके लिए हम जरूर वीडियो इंशाल्लाह बनाएंगे।